हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने एआई प्लस स्मार्टफोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है, वॉल्यूम प्रॉब्लम, तो कैसे इसको सही करना है। साउंड प्रॉब्लम वैसे दोस्तों अक्सर इस फ़ोन में आ जाती है। तो सबसे पहला काम, फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अभी आपको ये बेसिक चीज़ बता दें, जैसे कि मीडिया का वॉल्यूम वगैरह आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में नीचे रियल साउंड टेक्नोलॉजी का ऑप्शन दिया हुआ है तो आप इस पे स्मार्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जिनके फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी हमें क्या करना, मेन ऑप्शन मैं आपको बता दूं, सबसे ऊपर सर्च बार है, इस पर आपको क्लिक करना है। सेटिंग में सर्च बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखना मोनो, MONO। मोनो लिख के सर्च करेंगे, ऊपर मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन मिलेगा। मोनो ऑडियो पे क्लिक करेंगे। मोनो ऑडियो का ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद होगा तो आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसको ऑन करने के बाद ये जो ऑडियो बैलेंस है इसको राइट साइड करेंगे या आप लेफ़्ट साइड करेंगे। आप पहले कोई म्यूजिक चला लीजिए अपने फ़ोन में और देखिए लेफ़्ट साइड करने में, राइट साइड में या सेंटर में करने पे आपको बेटर साउंड मिलता है। जहाँ पे आपको बढ़िया साउंड मिले वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।